વડોદરાના એ ઈ બે વિદ્યાર્થીઓએ જે એડવાન્સ બે હજાર ચોવીસમાં ટોપ રેન્ક હાંસલ કર્યો છે સ્ટેટ પેરેટરી સર્વિસીસમાં નેશનલ લીડર આકાશ એજ્યુકેશનલ સર્વિસીસ લિમિટેડ વડોદરા તેમના બે વિદ્યાર્થીઓની ઉત્કૃષ્ટ સિદ્ધિની ગર્વ સાથે જાહેરાત કરે છે તેઓ પ્રતિષ્ઠિત જે ઇ એડવાન્સ બે હજાર ચોવીસ પરીક્ષામાં ટોપ સ્કોરર બન્યા છે નોંધપાત્ર સીધી તેમની સખત મહેનત સમર્પણ અને એ ઈ દ્વારા પ્રદાન કરવામાં આવેલ ઉચ્ચ ગુણવત્તાવાળા કોચિંગનું પ્રમાણ છે આઈઆઈટી મદ્રાસ દ્વારા પરિણામ જાહેર કરવામાં આવ્યા હતા નોંધપાત્ર વિદ્યાર્થીઓ શ્રેયસ મેનન છે જેમણે એઆઈઆર પાંચસો અને ઇન્દ્રેશ રાજાએ એ આઠસો પચાસ મેળવ્યા છે વિદ્યાર્થીઓએ જે ઈ એડવાન્સની તૈયારી કરવા માટે એ ઈ ક્લાસરૂમ પ્રોગ્રામમાં પ્રવેશ મેળવ્યો જેને વૈશ્વિક સ્તરે સૌથી મુશ્કેલ પ્રવેશ પરીક્ષાઓમાંની એક તરીકે ગણવામાં આવે છે તેઓ તેમની નોંધપાત્ર સફળતાનો શ્રેય તેમની કોન્સેપ્ટની કઠોર સમજ અને શિસ્તબદ્ધ અભ્યાસ શેડ્યુલના કલક પાલનને આપે છે અને અમે આભારી છીએ કે આકાશે અમને એઈ એસએલની સામગ્રી અને કોચિંગ બંનેમાં મદદ કરી છે અમે ટૂંકા ગાળામાં જુદા જુદા વિષયોમાં ઘણા કોન્સેપ્ટ ન સમજી શક્યા હોત વિદ્યાર્થીઓએ વ્યક્ત કર્યું હતું વિદ્યાર્થીઓને તેમની અસાધારણ સિદ્ધિ બદલ અભિનંદન આપતા આકાશ એજ્યુકેશનલ સર્વિસિસ લિમિટેડના ચીફ એકેડેમિક અને બિઝનેસ હેડ શ્રી અમિતસિંહ રાઠોડે જણાવ્યું હતું કે અમે વિદ્યાર્થીઓને તેમની દાખલારૂપ સિદ્ધિ બદલ અભિનંદન આપીએ છીએ તેમની સિદ્ધિ તેમની સખત મહેનત અને સમર્પણ તેમજ તેમના માતા પિતાના સમર્થનની વાત કરે છે અમે અમારા વિદ્યાર્થીઓને તેમના ભાવિ પ્રયાસો માટે શુભેચ્છા પાઠવીએ છીએ भाई कैसे की आपने तैयारी और मेंस के बाद एडवांस के लिए आपने आगे कैसे तो मेंस के बाद मैंने टीचर्स की बात मानी यहाँ आके सेंटर पे आके मैंने पूरा दिन यहाँ आके स्टडी की सेल्फ स्टडी और क्लासेस ऐसे अटेंड कर कर ली कितने घंटे स्टडी हो आठ नौ घंटे की क्या टफ रहता है बच्चों के लिए आगे के पोजिशन है जो बच्चे वाले हैं मैं ये बता जाऊँगा कि ऑब्वियसली टीचर्स की बातें माननी पड़ेगी वो जो बोल रहे हैं वो फॉलो करना है और केमिस्ट्री में ध्यान देना है जो बहुत सारे लोगों को केमिस्ट्री ज़्यादा अच्छा ही लगता इंजीनियरिंग में आगे आपका क्या प्लान है कहाँ पर आप एडमिशन लेना मेरा प्लान है कि अभी आईआईटी दिल्ली में मैथ एंड कंप्यूटिंग अगर मिले तो वहाँ जाऊँ वरना आईआईटी मद्रास या आईआईटी दिल्ली में इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिक मैं अनिरुद्ध असिस्टेंट डायरेक्टर आकाश बड़ौदा ब्रांचेस आप सब लोगों का आकाश बड़ौदा के बिहाफ पर हार्दिक स्वागत करता हूँ आज हम यहाँ पे जे एडवांस का जो रिजल्ट आया है उसको सेलिब्रेट करने के लिए इकट्ठा हुए हैं जे एडवांस का जो एग्ज़ाम है वो ऑल ओवर इंडिया दो लाख बच्चों ने अपियर किया है जिसमें से बीस हज़ार बच्चे फाइनली इस एग्ज़ाम को क्वालीफाई किए अगर मैं आकाश इंस्टीट्यूट की बात करूँ तो ऑल इंडिया लेवल पर कोई दो टॉप टेन 10, टॉप हंड्रेड रैंक्स में आकाश के छः बच्चे आ, इस बार फिगर कर रहे हैं एंड अगर आकाश के बेस्ट का बात किया जाए तो ओवरऑल कोई बारह बच्चे टॉप थाउजेंड रैंक में हासिल किए एंड इसके अलावा बड़ौदा ब्रांचेस की बात करें तो टॉप थाउजेंड में हमारे दो बच्चे जो है वो रैंक सिक्योर किए It, uh, if नेम्स श्रेयस मैनन ही आर सिक्योर्ड फाइव सेवेंटी वन रैंक एंड इद्रिश Idris Raja, 850 all India rank he has secured. और uh, उनके उज्ज्वल भविष्य के लिए हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ कैसे आपने ये हम तब तैयारी के लिए आ, मैं आ, पहले तो सारे क्लासेस रेगुलरली अटेंड करता था उनके नोट्स बनाता था और जो भी क्लास में पढ़ा है उसे एक बार रिवाइज करके क्वेश्चन प्रैक्टिस करता था और बाकी कुछ भी जो भी प्रॉब्लम्स आते थे, थे बीच में उसके लिए टीचर्स का गाइडेंस फॉलो करता था और जो भी टेस्ट होते थे टेस्ट सारे रेगुलरली दे के उनका एनालिसिस करता था जो भी मिस्टेक्स आती थी, थी उन्हें एक जगह नोट डाउन करके ध्यान रखता था कि ये मिस्टेक्स रिपीट ना हो जैसे कि सर ने बताया हर एग्ज़ाम में मतलब इस बार का जो पैटर्न था उसमें मुझे सबसे ज़्यादा टफ़ पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन लगे मतलब उसमें एक पैराग्राफ रहता है उसके ऊपर से दो क्वेश्चन रहते हैं तो उसमें क्योंकि डेसिमल टाइप आंसर्स भी थे तो बहुत ज़्यादा ऑप्शन हो जाते हैं और फिर कैलकुलेशन टफ़ बना के थोड़ा मतलब इसलिए मुझे वो थोड़ा टफ लगा क्या है अभी मैं दो चीज़ें सोच रहा हूँ या तो मैं आईआईटी दिल्ली या मद्रास किसी में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करूँगा या फिर रिसर्च के लिए आईआईटी बॉम्बे में इंजीनियरिंग फ़िज़िक्स या फिर आई में बीएससी का बीएससी इन फ़िज़िक्स का कोर्स सोच रहा हूँ अभी उनमें से मेरा एक ही सजेशन रहेगा कि जो भी टीचर्स का आप गाइडेंस ले रहे हो उन्हें अच्छे से फॉलो करना है और सारे टेस्ट देते रहने मतलब कोई भी टेस्ट मिस नहीं करना है और टेस्ट्स में जो गलतियाँ की हैं उन्हें एक बार एनालाइज करना है और वो गलतियाँ ट्राई करना है कि मैं रिपीट ना करूँ थैंक यू